अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन और हज़रात, कैसे हैं आप सब। तो हमारा जो पुराना वाला नल था वो ख़राब हो गया। अब हम नया वाला नल लेकर आए हैं। देखें ये रहा। वाओ। अब इसको लगा। तो गाइस मैं ये नल पिछले 2 साल से यूज़ कर रहा हूँ। ये हमें बहुत गर्म पानी देता है। मैं इससे नहाता हूँ तो मुझे बहुत मज़ा आता है। तो गाइस हमारा पुराना वाला नल ख़राब हो गया, इसलिए हमने नया वाला नल मंगवाया है। तो अंकल गाइस मैंने प्लम्बर अंकल को बुला लिया है। अब हम इसको लगा के चेक करेंगे। ये ठीक, इसको लगा के देखते हैं कितना मज़े का पानी देता है। गाइस ये हमारा पुराना वाला नल है, ये ख़राब हो गए। इसकी हालत देखें, ये ख़राब हुई है। अभी मैं आपको देखिए तो गाइस मैं इसको ऑन करके दिखाता हूँ इसकी कितनी ख़राब हालत हो गई है। तो गाइस अभी प्लम्बर अंकल को बुलाते हैं, फिर इसको ठीक करवाते हैं। प्लम्बर अंकल इसको दूसरी जगह से प्लम्बर अंकल को बुलाते हैं, हमने अलग बात। गाइस अभी मैं बाहर चलता हूँ। ये जब तक काम कर रहे हैं जब तक देखेंगे हम ये कैसे ठीक हुआ। गाइस हमारा नया नल लगे, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। सर्दियाँ आ गई हैं, इसलिए हमें गर्म पानी चाहिए था, इसलिए हमने नया नल लगवाया है। ये देखिए हमारा नया नल का। अब हम इसको लगा के चेक करते हैं और पानी ऑन करते हैं। ये कैसा पानी देता है। ये हमारा पुराना वाला नल है बस। तो गाइस ये बहुत अच्छी चीज है। आपको तो पता है कि नल गैस आती नहीं है। गाइस अब इसकी बिजली देखते हैं ये गर्म पानी करता है या नहीं। तो गाइस अगर हम यहाँ करेंगे तो हमें ठंडा पानी मिलेगा, अगर हम यहाँ करेंगे तो हमें गर्म पानी मिलेगा। अगर हम यहाँ करके पूरा तो गाइस अब गर्म पानी आ चुका है। अब हम ठंडे पानी भी करते हैं। ठंडा पानी कैसा आएगा। ये ठंडा पानी है। तो गाइस अब हम गर्म पानी में करते हैं। तो गाइस ये 3 हो गया। अब हम इस तरह घुमाते हैं। तो गाइस कितना गर्म पानी आ रहा है।
में हम खेलने वाले खेल रहे हैं। तो गाइस ये थी मेरी ऐसी वीडियो। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय।